हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू यूट्यूब चैनल। बदलते मौसम की सबसे बड़ी समस्या खांसी सर्दी ही रहती है। इसीलिए आज मैं आपको खांसी की समस्या के बारे में इस वीडियो में बताऊंगी। सबसे पहले खांसी कहते किसे हैं? जब कोई अविजातीय यानी कि अनवांटेड पदार्थ हमारे फेफड़ों में चला जाता है तो उसको निकालने के लिए हमारा शरीर कुछ एक्शंस करता है, जिसके कारण हमें खांसी आती है। अब इसके कारण क्या हो सकते हैं? या तो कोई अविजातीय पदार्थ हमारे शरीर में चला जाए, बैक्टीरियल वायरल जैसे इन्फेक्शंस हो जाएं, पल्मोनरी एडिमा यानी कि फेफड़ों का शोथ हो जाना, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस जिसमें इन्फ्लामेशन तथा कफ की अधिकता हो जाती है, तथा बीड़ी सिगरेट स्मोकिंग के कारण भी हमें खांसी जैसी बीमारियां लग सकती हैं। अब इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस यानी कि सिम्टम्स। बच्चों में अधिकतर वूफिंग कफ नाम की खांसी लगती है। ट्यूबरकुलोसिस में यह खांसी हफ्तों तथा महीनों तक रहती है और इस खांसी के बहुत ज़्यादा अधिक होने से हमें ब्रोंकियोजेनिक कार्सिनोमा जैसी बीमारियां भी लग सकती हैं। यदि हम खांसी का अच्छे से इलाज ना करवाएं तो हमें राइनाइटिस, ट्यूबरकुलोसिस, ब्रोंकियल कार्सिनोमा जैसी बीमारियां भी हो सकती हैं। अब इसकी मेडिकेशंस। खांसरोधक दवाइयां ही इसमें इस्तेमाल की जाती हैं। एंटीहिस्टामिन्स का हम प्रयोग खांसी एलर्जी के कारण यदि हुई हो तब करते हैं। डिमेल्केंट्स तथा एक्सपेक्टोरेंट जैसी दवाइयों का भी इस्तेमाल हम खांसी के लिए कर सकते हैं। आयुर्वेदिक मेडिकेशंस क्या हो सकती हैं? अब इसकी करकट आदि चूर्ण, दशमूल अरिष्ट, यष्टि आदि चूर्ण, तालिश आदि वटी तथा तालिश आदि चूर्ण का भी उपयोग हम खांसी जैसी बीमारियों में कर सकते हैं। यदि हमें खांसी हो गई है तो हमें अपने हाथ धोते रहना चाहिए, मास्क का उपयोग ज़रूर करें तथा खांसते वक्त अपना मुंह ज़रूर कवर करें। स्टीम इनहेलेशन। खांसी में हम स्टीम यानी कि भाप का उपयोग भी खांसी को दूर करने के लिए कर सकते हैं। अब हम कैसी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए यानी कि उसका प्रयोग ना करें, जैसे कैफिनेटेड ड्रिंक जैसे कॉफ़ी, डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे योगर्ट, फ्राइड चीज़ें, जूसेस तथा फास्ट फूड का उपयोग ना करें। इससे हमारी खांसी ठीक हो सकती है। थैंक यू। Please like, subscribe my channel for more videos.